सा तुझे पाल तारा दार बनाया यूसुफ को तेरा पाल दार बनाया कौन ने बना है कैसर सारी कौन सर सर बनाया कुंती तुम्हें अपने खजान की खुदा ने महबूब किया को मुख्तार बनाया लाजवाब है जिनका खुदा तोरा है पर कर करम शिफा का सीना तोरा है दामाद जिनका खुदा तोरा है पर कर करम शिफा का सीना तोरा है जिनके अशआर क्या सुनावा उनके बयान में यासीन अल्लाह नाम है जिनके कुरान में अशआर क्या सुनावा उनके बयान में वही है मुजाफिल हम الحمد سے الناس تلک پڑھتا جائے الحمد سے الناس تلک پڑھتا جائے ہر نقطہ قرآن کہے نعت تمہاری میرا نبی لا جواب ہے میرا نبی لا جواب ہے میرا نبی لا جواب ہے لا جواب لا جواب لا جواب ہے آمینہ کا لال بڑا بے مثال ہے درود پاک پڑھیں اللہ